मैम ये क्या चीज लेकर आ गए आप? ये तो आजकल बहुत ट्रेंडिंग में, आपने देखी नहीं? देखिए तो है, बट बहुत महंगी आती है मैम ये। हाँ, मार्केट में ये 30-35 हजार की मिलेगी, लेकिन ये हम आपको सिर्फ 6 हजार में देंगे। 6,000 में ये सिंक मिलने वाला है? हाँ जी, सिर्फ 6 हजार में मिलने वाला है। इसमें आपको देखो कितने सारे फीचर्स मिलेंगे। ये आपका आरओ टैब आएगा, ये आपका नोजल आएगा पानी के लिए, ये ठीक आपके है। जो टैब आएगी पूरा इसे क्लीन कर सकते हो। हम्म, ये सोप डिस्पेंसर आएगा, इधर ग्लास वॉशर है, आपका प्रॉपर ग्लास वॉश हो जाएगा। ठीक है। साथ में ये बास्केट्स होंगी वेजिटेबल्स धोने के लिए, फ्रूट्स धोने के लिए। चॉपर आएगा। चॉपर भी साथ दे रहे हो? हाँ क्या जी बात सर, है। और बिल्कुल। ये सारा सामान 6,000 में हाँ सिर्फ? जी सर, सिर्फ 6 हजार में। 6,000 में गाइस ये देखो लो, सब कुछ मिलने वाला है। तो मैम कैसे ऑर्डर कैसे करेंगे आपसे? सर नंबर है, नंबर पे आप मेरे को व्हाट्सएप करो, कॉल करो और अपना ऑर्डर कंफर्म करो।